I am Shweta Sani. I am Palak Sani. Welcome to our channel. We are Sanis. तो आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं स्लाइम। आज हम बनाएंगे फ्लफी स्लाइम, वो भी विदाउट शेविंग फोम एंड विदाउट फोमिंग हैंड वॉश। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। एंड हमारी इस वीडियो को एटलीस्ट 50 लाइक तो पहुँचाई देना एंड हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। तो स्लाइम बनाने के लिए हमें कुछ चीज़ चाहिए, जिसे मैं दिखा देती हूँ आपको। एक्टिवेटर, क्लियर ग्लू और फेविगम, बॉडी लोशन, एनी वाइट ग्लू और पीवीए ग्लू, वाटर कलर ऑप्शनल, आप चाहे तो अपने स्लाइम को वाइट भी रख सकते हैं, एंड ऑब्वियसली बाउल एंड स्पून। So first we pour all the Fevicol in a bowl. Now we add some water. अब हम इसमें थोड़ा पानी मिला लेंगे। जितनी फेविकॉल लिए है उससे थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हो गया। अब हम इसमें थोड़ी सी फेविगम या क्लियर ग्लू जो भी हो, फेविगम इजीली मिल जाती है, हम थोड़ा से ऐड करेंगे इसमें। सो अब हम इसमें अपना ऑप्शनल कलर जो भी आपको पसंद हो, मैं इसमें ग्रीन ऐड, पहले हम इसे मिक्स कर लेते हैं। हम इसमें ग्रीन कलर ऐड करेंगे। आपका जो फेवरेट हो, आपको जो अच्छा लगे आप वो कर सकते हैं, बट हम ग्रीन करेंगे ऐड। अगर आप अपनी स्लाइम वाइट रखना चाहते तो वाइट भी रख सकते हैं। वाह, इसका कलर कितना अच्छा है। सो अब हम इसमें थोड़ा सा लोशन ऐड कर देते हैं, या पहले हम इसमें थोड़ा ग्लिटर कलर भी ऐड करते हैं। सिल्वर ग्लिटर। सो अब हम इसमें थोड़ा सा बॉडी लोशन भी ऐड कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे बाद में भी ऐड कर सकते हैं, पहले कर देते हैं। इसका कलर भी काफ़ी अच्छा हुआ है, एक्चुअली ग्रीन है। नाउ वी ऐड द सम एक्टिवेटर। धीरे धीरे एक्टिवेटर डालेंगे ताकि हमारी स्लाइम ज़्यादा अब मैंने इसमें आपके पास अगर डिश वॉश हो तो आप उसका सोप भी, अब हम इसमें आपके पास कोई भी शैम्पू हो तो आप उसे वाटर के साथ मिक्स करके उसका फोम बनाकर इसमें निकाल देंगे थोड़ा सा। मिक्स इट। ना हम एक्टिवेटर डालेंगे इसमें। शेक, एक्टिवेटर हमेशा शेक कर हम एक्टिवेटर डाल देते हैं। मैंने इसे शेक कर लिया था पहले ही। इसे मिक्स कर देंगे। तो हमारी स्लाइम फॉर्म हो रही है, काफ़ी अच्छी और फ्लफी बनने वाली है हमारी स्लाइम। तो अभी हम इसे इस स्लाइम को साइड में करके अलग से साइड से एक्टिवेटर डालेंगे। हमने एक्टिवेटर बहुत धीरे धीरे डालना है अलग से, ओके।
सो सी हमारी स्लाइम बहुत अच्छी फॉर्म हो रही है। अब इसमें हम एक्टिवेटर फ़िलहाल के लिए नहीं डालेंगे, बिकॉज ये अगर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड हो गई तो हार्ड हो जाएगी। तो अब अगर आपकी स्लाइम ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है तो आप लोशन भी लगा सकते हैं इसमें, जिससे आपकी स्लाइम स्ट्रेचेबल हो जाएगी। और हाँ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को शेयर करें। टेक केयर।